Okay, so okay, what is happening? अगर आपको ये लग रहा है कि ये क्या दिखा रहा हूँ मैं, so let me explain. This video is my big update video. Yes, I have a big motorcycle ride plans to the international. So yeah, this is my big update video, and all this which I am showing you right now is sort of interconnected, related. So शुरू करते हैं, but before starting, let me show you थोड़ा सा और. Okay, so I hope कि आपको अब तक मजा आ रहा हो, and this vlog is going to be different. आप में से बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं कि थोड़ा सा मोटिवेशनल टाइप के आप व्लॉग्स बनाया करें. सो हाँ, कुछ ऐसा होने वाला है इस व्लॉग में, और इस व्लॉग में मैंने अपने से रिलेटेड एक पर्सनल स्टोरी आप कह सकते हैं या लाइफ लेसन आप कह सकते हैं, जो कि मैंने सीखा है अपने लाइफ में, वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ. और ये सारी चीज़ें इस व्लॉग से रिलेटेड है. सो ये एकदम सही समय है ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करने का. एंड थ्रू दिस व्लॉग आई एम गोइंग टू शेयर अ स्टोरी विथ यू, अ स्टोरी अबाउट अ बॉय whose name is Tathagat. So this vlog is going to be amazing, so let's dive into it. My name is Tathagat Purushottam. I am a 26-year-old boy. हर लड़के की तरह I too had dreams to become big in life, to earn money, to achieve whatever I wanted to, and to travel the world. And an year back, एक साल पहले, I started this YouTube channel as well to share my experiences with you and grow into whatever we all want to be together. The journey till now have been good, in life too, and on YouTube too. Actually, better than what I had expected out to be. I started working at a very young age in life, and that has taught me many things about life. I have worked hard, failed, struggled, then got some success, traveled to my dream places, in India too and international too. So life has been good, and I credit all this to starting early in life, working very early in life. In this vlog, I want to share some of my thoughts with you, which I consider my most important learning about life from my experiences till now. The most important thing about life, which I have learned from all this, the purpose of life, and that is simple. So damn simple, and that is no, not that. I'll tell you. Wait for a bit. Okay, so now I'll tell you. Here it goes. Give me 2 seconds. You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking and don't settle. Yes, this is what I wanted to convey to you. You have to love what you do, or you have to do what you love. So ये मैं आपसे convey करना चाहता था, and this is what has brought me to YouTube. YouTube पे I'm loving it very much, making these videos, sharing these videos with you and entertaining you people. So I'm loving my work right now. And एक और चीज़ मैं इससे आपसे share करना चाहता हूँ कि जो मैंने एक और चीज़ सीखी अपने life में, वो ये है कि you have to stay happy. The purpose of life is simple. और थोड़ा मैं simple कर दूँ तो it is to stay happy and to keep people around you happy. जिनके साथ भी आप रहते हो उन सबको आप खुश रखो, आप खुश रहो. That is a simple thing. ये डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ पे भी डिपेंड करता है कि आप किस स्टेज पे हो लाइफ के. फॉर एन एग्जांपल, जब आप बच्चे होते हो
तो आपको खुशी कैसे मिलती है? खेलने से, कूदने से, और अच्छे मार्क्स आपके आते हैं पढ़ाई में तो आपके पेरेंट्स आपको बहुत शाबाशी देते हैं, तो आपको बड़ी खुशी होती है। जब आप थोड़े बड़े होते हो तो आपको पैसे कमाने होते हैं, पैसे एक जुनून आता है कि यार कुछ बड़ा बनना है, तो अगर आप पैसे कमाते हो तो उससे आपको खुशी मिलती है। उसके बाद वो थोड़ा बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला फेज आता है, तो आपकी जो मनपसंद गर्लफ्रेंड है, जो सबसे अच्छी आपको लड़की लगती है कॉलेज में, वो अगर आपकी गर्लफ्रेंड बन जाती है तो आपको उससे खुशी मिलती है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। फॉर एन एग्जाम्पल और थोड़ा मैं आपको बताऊं तो बहुत लोगों को फेम से खुशी मिलती है, बहुत लोगों को स्पिरिचुअलिज्म में खुशी मिलती है, भगवान से थोड़ा जुड़े रहने में, बहुत लोगों को दोस्तों के साथ रहने में खुशी मिलती है, मेरे जैसे लोगों को, और लॉन्ग लॉन्ग रोड ट्रिप्स पे जाने में, बाइक चलाने से खुशी मिलती है, यूट्यूबर्स को सब्सक्राइबर्स बढ़ने से बहुत खुशी मिलती है। सो या इट डिपेंड्स ऑन पीपल टू पीपल कि किस चीज में उसकी खुशी है एंड व्हाट ही वांट्स टू डू इन लाइफ। सो हर इंसान की डेफिनेशन अलग है खुशी की। इन सब चीजों से द मॉरल ऑफ द स्टोरी इज दिस की जैसे कि मुझे लगता है कि द पर्पस ऑफ लाइफ इज टू स्टे हैप्पी एंड टू कीप द पीपल अराउंड यू हैप्पी। जो भी आप करना चाहो, आपके लिए जो भी मायने हो उसके, आप जैसे भी जिस भी फेज में हो अपनी लाइफ के, उस वक्त जो भी चीज़ आपको खुश रखती है वही करना चाहिए, ऐसा ही बिलीव। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि जो चीज़ें मुझे खुश रखती हैं मैं उन्हीं चीज़ों के इर्द गिर्द अपनी लाइफ बिताऊँ, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि लेटेस्ट स्टेजेस ऑफ लाइफ में मेरे जब मैं पीछे मुड़ के देखूँ तो मैं ये सोचूं कि यार उस समय अगर यार ये कर लिया होता तो आज और अच्छा होता, या उस समय वो कर लिया होता तो और अच्छा होता। There is nothing like that. आप अभी प्रेजेंट में हो, so live life to the fullest. Stay happy. That is what I wanted to convey, and this makes me come to this video right now. Right now, what I am thinking about my life that will make me happy is a long road trip. Is a long bike trip with friends. With friends. So yeah, that is what I have planned right now. हम लोग एक लंबी बाइक ट्रिप पे जाने वाले हैं with friends, which I consider more as family. आपको बताता हूँ मैं, जैसे कि हमारे मोनिया जी, मैं तो इनको फैमिली कंसिडर करता हूँ। आप क्या करते हो मेरे को कंसिडर? बोले हाँ सच्चा है, क्या क्या कुछ पब्लिक उल्टा, थोड़ी सीरियस बात कर रहा हूँ मैं, बाद में बात करेंगे आपसे। तो मोनिश जी जा रहे हैं, मैं जा रहा हूँ, और हमारे मामा, ऑब्वियसली आप सब लोग मामा को देखना चाहते हो। मामा बहुत दिन से आ नहीं रहे वीडियोस में, क्योंकि मामा जो हमारे वो गाँव में है। सो हम लोग जहाँ जा रहे हैं वो उनके गांव के आसपास ही जगह है, वो आ जाएंगे, उनको गांव से उठा लेंगे और हमारे साथ जो जा रहे हैं आगे से उठेंगे, और हमारे साथ शाहबाज जिनको आप कुछ वीडियोस में देखते हो वो भी जा रहे हैं। तो हम 1 2 3 4 हम 4 लोग जाने वाले हैं। वी आर गोइंग टू भूटान। Yes, we are going to Bhutan and the Northeast also. Assam, Arunachal Pradesh and Meghalaya. ये 3 स्टेट में पूरे कवर करने वाला हूँ। And we are going from Mumbai to there on the Mahindra Thar and the Royal Enfield Himalayan. So ये दोनों चीजें लेके हम लोग जा रहे हैं। Also हम लोग गाड़ी में कहाँ जा रहे हैं मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। Actually we are going to our office, क्योंकि हम लोग टी-शर्ट्स पिकअप करने वाले हैं जो कि मेरे ऑफिस में रखे हैं, जिसको कि मुझे घर लाना है और कोरियर करना है। क्योंकि इस वीडियो के लेटर स्टेजेस में 5 लोगों के नाम मैं अनाउंस करने वाला हूँ। कौन है वो 5 लोग, और सारे के सारे मैं घर पे ला रहा हूँ, क्योंकि हर व्लॉग में मैंने सोचा है कि 5-5 अच्छा खोल रहे हो क्या आप? क्योंकि हर व्लॉग में मैंने सोचा है कि मैं 5-5 लोगों को वो गिव अवे करते रहूँगा और उनका नाम अनाउंस करते रहूँगा। सो या दैट इज़ व्हाट माय प्लान इज। तो ऑफिस जाके टी-शर्ट घर पे लेके जाते हैं, और उसके बाद आपको मैं पूरा प्लान बताता हूँ, जो मेरा 1 महीने का पूरा लंबा चौड़ा प्लान है। ओके गाइस, सो वी आर होम एंड थोड़ा सा मैं आपको प्लान बताता हूँ हम लोग का क्या है। हम लोग एक्चुअली 14 अप्रैल को, जो कि है आज से 4-5 दिन बाद, हम लोग 14 अप्रैल को मुंबई से निकल रहे हैं। 14 अप्रैल टू 30 मई, लगभग 1.5 महीने का पूरा प्लान है मेरा। और इस ट्रिप के 3 लेग रहने वाले हैं, 3 पार्ट में ये ट्रिप मेरा डिवाइडेड है। पहला तो जो पार्ट है वो ये है कि मुंबई से झारखंड तक पहुंचना, जिसमें कि मैं 4 दिन लगाऊंगा, 14 से 17 तक। ये हम लोग 4 दिन में कवर करेंगे, क्योंकि हम लोग खाली दिन में ही गाड़ी चलाते हैं और रात में हम लोग सोते हैं हम लोग रात में। सो इसीलिए वी ट्रैवल ओनली इन द डेज, क्योंकि यार नज़ारे दिन में मिलते हैं, व्लॉगिंग दिन में होती है, कैमरा दिन में अच्छे फुटेज लेता है। सो यार दैट इज व्हाई वी ट्रैवल ओनली ऑन डेज। 18 से लेकर 24 तक, लगभग 1 हफ्ते तक मेरा एक फैमिली फंक्शन है वहाँ पे, तो वो मुझे अटेंड करना है। और उसके बाद 24 अप्रैल को विल बिगिन फ्रॉम देयर ऑन दिस एपिक मोटरसाइकिल रोड ट्रिप। 24 को विल कवर झारखंड टू सिलीगुड़ी, फिर 25 को विल कवर सिलीगुड़ी टू जयगांव, जो कि बॉर्डर है इंडिया का, जहाँ पे जयगांव इस साइड और फुनसोलिंग उस साइड है। देन 26 को
और 26 से एक्चुअली 4th या 5th मई तक लगभग 10 दिन तक हम लोग भूटान में ही रहेंगे। फूनसोलिंग से थिम्फू, फिर पारो, फिर फुनाका, ये सारी पूरे भूटान में हम लोग इधर से उधर टूर करेंगे, के लिए अच्छे अच्छे वीडियोस बनाएंगे। एंड उसके बाद 5th मई से 25th मई तक हम लोग जाएंगे आसाम, अरुणाचल प्रदेश एंड मेघालय। इसके बीच में हम लोग रखेंगे सब्सक्राइबर्स मीटअप। तो आप नॉर्थ ईस्ट वालों, जो भी नॉर्थ ईस्ट में हमारे सब्सक्राइबर्स, मैं आपको इंस्टाग्राम पे अपडेट करते रहूँगा। और अब तो यूट्यूब में भी स्टोरीज वाला फीचर आ गया, मेरे में आ गया, पता नहीं आप में है कि नहीं है। तो आपके अगर यूट्यूब में स्टोरीज वाला फीचर है तो आप उसको अपडेट करें। सो यूट्यूब में भी मैं स्टोरीज डालते रहूँगा और इंस्टाग्राम में भी मैं स्टोरीज डालते रहूँगा, आपको सारी चीज़ें बताते रहेंगे और हम लोग मीटअप्स रखते रहेंगे, आप लोगों से मिलते रहेंगे, बड़ा मज़ा आएगा। सो फर्स्ट विनर जो है हमारे टी शर्ट गिव अवे के, शाहिद SSK, सेकेंड गोविंद चौहान, उसके बाद श्याम सुंदर, थर्ड Sam_Sunday है इनका इंस्टाग्राम ID, उसके बाद कान्ना बम्बल भी बुलाते हैं इनको, जैसा कि इनका इंस्टाग्राम ID है यहाँ पे कान्ना, और उसके बाद अर्पित श्रीवास्तव, अर्पित D ऑफिशियल आपका इंस्टाग्राम ID है। सो ये 5 लोग जो आप हैं, आपको मैं टी शर्ट्स भेजने वाला हूँ। कॉन्ग्रेचुलेशन टू यू ऑल, यू आर द फर्स्ट 5 विनर्स ऑफ आवर सुपर इंडियन टी शर्ट्स मर्चेंडाइज। एंड आप 5 लोगों को मैं इंस्टाग्राम पे DM करूंगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप ही मुझे DM कर लो और आपके एड्रेस मुझे भेज दो और आपके साइज मुझे बता दो। सो आई विल बी सेंडिंग यू द टी शर्ट्स बाय कुरियर। सो ओके गाइस, दैट इज इट फॉर दिस व्लॉग। बाकी टी शर्ट गिव अवे के विनर नेक्स्ट व्लॉग में, बाकी डिटेल्स नेक्स्ट व्लॉग में। तो अगर आपको अब तक अच्छा लगा ये वीडियो तो प्लीज लाइक कर दें, लाइक करना बहुत जरूरी है, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और सब्सक्राइब कर दें अगर आपने अब तक सुपर इंडियन व्लॉग्स को सब्सक्राइब नहीं किया है। ओके, सो दैट इज इट फॉर दिस वीडियो गाइस। साइनिंग ऑफ विद माय फेवरेट वर्ड्स, बी अ savage, live your dream, work hard to help with the haters and be a freaking rock star.